Welcome student, today we are going to discuss about pronoun. This video for class 8th, we will discuss that how pronoun is used. कैसे जो है pronoun use होते हैं. Pronoun are word like I, we, he, she, it, you, they, us, me, him, her. ये सभी जो होते हैं pronoun होते हैं. They are used in place of a noun or a noun phrase. ये जो है noun के place पर या noun phrases के place पर use होते हैं. To avoid repetition, we use a pronoun for the second and subsequent mention of the same person or thing. In a noun का avoid करने के लिए और एक subsequent mention करने के लिए हम pronoun का use करते हैं same person और same thing के लिए. Example देखते हैं. Joe is an intelligent man. He does his job well. Job एक बुद्धिमान व्यक्ति है, वह अपना काम अच्छे से करता है. In the above sentence, instead of repeating the name Joe, we have used the word he. हमने इन सेंटेंस में Joe के नेम को रिपीट करने के बजाय he का यूज किया. So the word he is a pronoun. इसलिए जो वर्ड है he, वो pronoun है. Now kinds of pronoun. Pronouns के कितने प्रकार होते हैं? So student, there are 8 types of pronoun and we will discuss one by one. First of all, personal pronouns. Personal pronouns means व्यक्तिवाचक सर्वनाम. Pronouns that stand for person are called personal pronoun. A personal pronoun denotes any one of the three person. वह pronoun जो किसी व्यक्ति के लिए होता है, हम उसे personal pronoun कहते हैं. ये तीन persons में से कुछ कोई भी हो सकता है. First person, the person speaking. वह व्यक्ति जो बोल रहा है, I am here. The second person, the person spoken to. वह व्यक्ति जिसको बोला जा रहा है, you are wise, तुम बुद्धिमान हो. And the third person, the person spoken of, जिसके बारे में बोला जा रहा है, she is pretty. Now let's see कि कैसे हम first person, second person को singular से plural में change करते हैं. तो person, first I, plural form में we बन जाता है. Second person, you ही रहता है. In third person, he, she, it will be changed in they. ये they form में change हो जाते हैं plural में. Singular में जब हम objective case में हम singular का use करते हैं, तो me change होता है us में, you, him, her and it change होगा them में. Now possessive case, उसमें हम mine का ours, yours का yours, his and her will be changed in theirs. Now second, reflexive pronoun. Reflexive pronoun means होता है निजवाचक सर्वनाम. We add self or selves to a pronoun in order to form a personal pronoun. जब हम self or selves का use करते हैं pronoun, तब वहाँ personal pronoun में जब हम self and selves का use करते हैं, तब वहाँ reflexive pronoun होता है. और reflexive pronoun reflects back on the subject. And reflexive pronoun का सबसे जो होता है, वो होता है कि इसका जो पूरा effect है, वो subject पर ही पड़ता है. और reflexive pronoun is used as the object of the verb. And reflexive pronoun को हम verb के object की तरह use करते हैं. Let's see examples. I will go to attend the meeting myself. She fell down and hurt herself. They will go to attend the meeting themselves. In these sentences, I used myself, herself, themselves after the verb. जब मैंने verb के बाद इनका use किया है, तो ये verb के object की तरह use हुए. इनमें singular से plural कैसे बनता है? Myself, ourselves, yourself, yourselves, himself, themselves, herself, themselves and itself, themselves. थर्ड, इम्पथेटिक प्रोनाउन. इम्पथेटिक प्रोनाउन मीन्स होता है दृढ़तावाचक सर्वनाम. प्रोनाउन यूज्ड टू इम्पथाइज अ प्रोनाउन, नाउन और प्रोनाउन आर कॉल्ड इम्पथेटिक प्रोनाउन. वह प्रोनाउन जो नाउन एंड प्रोनाउन पर जोर देने के लिए यूज किया जाता है, हम उन्हें इम्पथेटिक प्रोनाउन बोलते हैं. इम्पथेटिक प्रोनाउन्स हैव द सेम फॉर्म ऑफ एज रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन, बट दे हैव अ डिफरेंट फंक्शन. इम्पथेटिक प्रोनाउन एंड रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन सेम ही होते हैं, बट इनके फंक्शंस थोड़े अलग होते हैं. हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में आफ्टर वर्ब हरसेल्फ माईसेल्फ ऐड करते हैं, बट इम्पथेटिक में हम आफ्टर सब्जेक्ट माईसेल्फ एंड देमसेल्फ का यूज करेंगे. लेट्स सी एग्जांपल. आई माईसेल्फ हेल्प्ड हिम. दे देमसेल्फ वर रेडी टू जॉइन इन. यू योरसेल्फ नो द होल थिंग. सो एज यू कैन सी स्टूडेंट कि यहाँ जो है सब्जेक्ट के बाद इनका यूज हुआ है और उसके पहले जो है वर्ब के बाद यूज हुआ था.
Now for demonstrative pronoun. संकेतवाचक सर्वनाम. Pronouns used to point out the objects referred to and to in a sentence are called demonstrative pronoun. वह प्रोनाउन जब हम किसी ऑब्जेक्ट को पॉइंट आउट करने के लिए यूज करते हैं तब वहाँ डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन होता है. लेट्स एग्जाम्पल. दिस इज अ ब्यूटिफुल सीन. दैट इज अ नाइस फॉर्मूला. दिस आर देयर फोटोग्राफ्स. दोज वर द डेज ऑफ प्रॉस्पेरिटी. तो यहाँ दिस सिंगुलर एंड नियर द स्पीकर. दिस जो है एज अ सिंगुलर यूज हुआ है और पास में है इसलिए दिस का यूज हुआ है. डेट भी सिंगुलर है लेकिन डिस्टेंस पर है इसलिए डेट का यूज हुआ है. दिस प्लूरल फॉर्म में यूज हुआ है. दिस आर देयर फोटोग्राफ्स. फोटोग्राफ्स प्लूरल फॉर्म में मीन्स वन मोर है. तो यहाँ दिस का यूज हुआ है. दोस जो है दिस का ही प्लूरल फॉर्म है जो दूर डिस्टेंस के लिए यूज होता है. नाउ रिलेटिव प्रोनाउंस. रिलेटिव प्रोनाउंस मीन्स होते हैं संबंधवाचक सर्वनाम. अ रिलेटिव प्रोनाउंस इज रिलेटेड टू अ नाउन दैट कम्स जस्ट बिफोर इट. रिलेटिव प्रोनाउन जो होते हैं वो नाउन से रिलेटेड होते हैं जो जस्ट इसके पहले आती है. लेट्स एग्जाम्पल्स. दिस इज द बुक दैट ही गेव मी. यह वही बुक है जिसे उसने मुझे दी. वन हु वर्क्स हार्ड सक्सीड. वह जो कठिन परिश्रम करता है सफल होता है. द फोटो विच यू सॉ वाज हिज. वह फोटो जो तुमने देखा था उसका था. इवन इफ यू डू लर्न टू स्पीक करेक्ट इंग्लिश हुम आर यू गोइंग टू स्पीक इट टू. इन दिस सेंटेंस दैट हु विच हुम यूज्ड एज एन रिलेटिव प्रोनाउन. इनको जो है रिलेटिव प्रोनाउन की तरह यूज किया गया. नाउ सिक्स इंटरोगेटिव क्वेश्चन. जैसे कि नेम से ही शो होता है कि इंट्रोगेटिव प्रोनाउन क्या होते हैं मीन्स प्रश्नवाचक सर्वनाम. प्रोनाउंस यूज टू आस्क क्वेश्चंस आर कॉल्ड इंट्रोगेटिव प्रोनाउन. वह प्रोनाउन जो क्वेश्चन पूछने के लिए कॉल किए जाते हैं उसे इंट्रोगेटिव प्रोनाउन कहते हैं. फर्स्ट हुज इज दिस पिक्चर. यह पिक्चर किसकी है. विच इज योर बैग. हु गोज देयर. हुम डू यू वॉन्ट टू सी. तो यहाँ देखा आपने सब में क्वेश्चन ही पूछे गए हैं. नाउ सेवन इनडेफिनिट प्रोनाउन मीन्स अनिश्चयवाचक सर्वनाम. इनडेफिनिट प्रोनाउन क्या होते हैं. इनडेफिनिट प्रोनाउन रिफर टू पर्सन और थिंग इन जनरल. इनडेफिनिट प्रोनाउन वो होते हैं जो जनरल जो है किसी व्यक्ति या वस्तु को बताते हैं. दे डू नॉट पॉइंट टू एनी पर्सन और थिंग इन पर्टिकुलर. मीन्स ये किसी पर्टिकुलर व्यक्ति या पर्सन को पॉइंट आउट करके नहीं बोले जाते हैं तब वहाँ हम इनडेफिनिट प्रोनाउन का यूज करते हैं. लेट्स एग्जाम्पल्स. वन मस्ट हेल्प द नीडी. मैनी ऑफ देम डिड नॉट कम. All were present in the meeting. Some are always good. Anybody can win. In this sentences, one, many, all, some, anybody. ये जो है is an indefinite pronoun use हुआ है क्योंकि यहाँ किसी particular person या thing को point out नहीं किया. जैसे one में कोई भी हो सकता है. Many of them did not come. उनमें से कई सारे नहीं है तो वो कोई भी हो सकते हैं इस type से. Now, last and eight distributive pronouns. What is distributive pronoun? Means वितरणवाचक सर्वनाम. A distributive pronoun refers to one person or thing at a time. Distributive pronoun वह होते हैं जो एक person या thing को उस time पर बताते हैं. Let's examples. Everyone of you must do it. आप सभी को ये करना चाहिए. तो यहाँ everyone का meaning हुआ कि सभी को. उसमें सब आ गए कि आप सभी को ये करना ही है. Second, each of the student got something. प्रत्येक बच्चे को कुछ न कुछ मिला. मीन्स कितने ही बच्चे लेकिन वहाँ प्रत्येक बच्चे को बोला गया कि एक एक बच्चे को कुछ न कुछ मिला. Third, you take either of this book. आप इन दोनों ही बुक में से कौन सी भी ले सकते हो. Either का मीनिंग होता है दोनों में से कोई भी. दोनों ही है. These pronouns are always singular and so take a singular verb. ये हमेशा सिंगुलर होते हैं इसलिए इनमें वर्ब भी क्या लगती है. सिंगुलर ही लगती है. Either means the one or the other of the two. इधर का मीनिंग होता है इन दोनों में से या ये या यह. एंड नीदर का मीन्स होता है नॉट द वन नॉर द अदर. ना ही ये ना ही यही. इट इज द नेगेटिव ऑफ इधर. और ये इधर का क्या होता है नेगेटिव फॉर्म होता है. सो स्टूडेंट नाउ वी अंडरस्टूड द टाइप्स ऑफ प्रोनाउन एंड व्हाट इज प्रोनाउन. नाउ वी आर गोइंग टू सी वर्कशीट. फर्स्ट पिक आउट प्रोनाउंस फ्रॉम द फॉलोइंग सेंटेंसेस एंड मेंशन द काइंड ऑफ ईच. हमें इनमें से प्रोनाउन पिक आउट करने हैं और इनके काइंड बताने. यू आई एन ही मस्ट गो देयर. इन दिस सेंटेंस यू आई एन ही हमारे प्रोनाउन है और ये पर्सनल प्रोनाउन की कैटेगरी में व्यक्तिवाचक है. यू कैन डू इट योर सेल्फ. यहाँ जो है योर सेल्फ हमारा प्रोनाउन है एंड रिफ्लेक्सिव है. रिफ्लेक्सिव क्यों है क्योंकि आफ्टर वर्ब यूज हुआ है. इट वॉज सुनीत हु स्कोर द गोल. यह सुनीत था जिसने गोल स्कोर किया. तो हु जो है एज अ रिलेटिव प्रोनाउन यूज हुआ है. ईच ऑफ देम वेंट देयर. ईच ऑफ देम वेंट. ईच यहाँ प्रत्येक को बोला गया है पॉइंट आउट करके बोला गया है तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है. फाइव दीज आर
अवर नेबर्स, ये हमारे डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन में आएगा क्योंकि किसी को पॉइंट आउट करके बोला गया है. नाउ बी चूज द करेक्ट प्रोनाउन फ्रॉम द ब्रैकेट्स. ही इज क्लेवर एज मी, दे आर नॉट एज वाइज एज अस, नोबडी बट शी वेंट देयर, यू आर अ जेंटलमैन जस्ट लाइक हिम, दिस थिंग इज फॉर यू एंड हर, वी नो दैट इट वॉज हिम, माई पेन इज बेटर देन योर. सो स्टूडेंट, हियर वी हैव कंप्लीटेड एक्सप्लेनेशन एंड वर्कशीट. You have to write this worksheet in your grammar book. Thank you.